भूल कर भी दूसरे के घर से इन दो चीजों को अपने घर मत लाना, नहीं तो कंगाल बनने में देर नहीं लगेगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप दूसरे व्यक्ति द्वारा उपयोग में ली गई चीज अपने घर लाते हैं तो आपको भयंकर आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। एक एक पैसे के लिए मोहताज हो जाओगे। आइए जानते हैं कौन कौन सी चीज दूसरे के घर से अपने घर नहीं लाना चाहिए। इससे पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। नंबर 1, कभी भूल कर भी दूसरे की चप्पल अपने घर नहीं लानी चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार जो व्यक्ति दूसरे की चप्पल अपने घर लाता है वह कंगाली को निमंत्रण देता है और अपने घर शनि की कृपा दृष्टि से वंचित रहता है।